Okay, so guys, I have reached the center and center थोड़ा दूर था मेरे घर से, around like 22 kilometers. So now I have reached and it's about 11 a.m. and I'm going to enter the examination center. You can see here it's TCS ION center. So wish you all the very best guys and I'll let you know what is okay guys. So finally CHSL का टाइपिंग टेस्ट कंक्लूड हो गया है और काफ़ी इजी था, पैसेज इतना टफ नहीं था और 1750 की स्ट्रोक ही थे एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट में भी और जो मॉक दिया हुआ था उसमें भी थे और मेरे दोनों में मैंने 1750 की स्ट्रोक ही मारे हैं और बस एक मेरा एरर था, पेड की जो स्पेलिंग थी पी मैंने स्मॉल लिखा हुआ था, वो मैंने बाद में जाके करेक्ट कर दिया था, पी कैपिटल कर दिया था, बाकी वही एरर था। बाकी मेरा पूरा 100% एक्यूरेसी एक्सपेक्टेड है और मेरा लगभग 6.5 मिनट में ही ख़त्म हो गया था। स्पीड मेरी टाइपिंग की थोड़ी सही है तो जल्दी हो गया था। बाकी लेट्स सी, अब आगे देखते हैं क्या होता है डीवी में और इसका रिज़ल्ट अभी 2-3 महीने तो आराम से लगेंगे। बाकी एसएससी का कुछ पता नहीं कब दे। और अभी गाइज मैं एग्ज़ाम सेंटर के बाहर ही हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर सेंटर TCS ION Digital Zone and now I am heading back to my home. Okay guys, so finally I have reached home and बाल थोड़े ख़राब हो गए वो हेलमेट की वजह से। तो जो टॉपिक था वो ऑनलाइन एडवर्टीज़मेंट पे आया था। बेसिकली एडवर्टाइजिंग जो होती है उस पे टॉपिक था, ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग, सोशल मीडिया एडवर्टाइजिंग, पेड एडवर्टाइजिंग, नेगेटिव एडवर्टाइजिंग, इन सब पे आया था एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट। और जो मॉक टाइपिंग टेस्ट था वो थोड़ा साइंटिफिक टॉपिक था, लाइक अबाउट बैक्टीरिया, न्यूट्रिशन, ऐसे करके था। और जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया 1750 की स्ट्रोक थे दोनों में और मेरे पूरा फुल कंप्लीट हुआ है और मेरा जल्दी हो गया था 6.5 मिनट में। सो गाइज, इसके आगे भी जो प्रोसेस है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का वो भी मैं शेयर करूँगा। सो मेक श्योर यू सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड दैट्स इट इन दिस वीडियो गाइज, थैंक यू सो मच।